अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं हाफिज़ अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रियल ट्रैक्टर शो। दोस्तों, ट्रेला जो कि मुकम्मल तौर पे मिट्टी के अंदर फंस चुका है, इसे निकालने का तरीका आपको दिखा रहे हैं और ट्रैक्टर की असल पावर आपको दिखा रहे हैं। हमारे पास बिलारस ट्रैक्टर जो कि आप देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा है, लाइन में लगे हुए हैं। आगे पीछे तकरीबन 10 ट्रैक्टर लगाए हुए हैं, जिसकी वजह से इस ट्राले को निकालना है। तो ये मुकम्मल तरीका आपको दिखा रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त वीडियो है, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके।